नहीं रहे, चार्जिंग पिन जो है शो नहीं कर रहा है। ठीक है, तो उसी को जो है आज हम सही करेंगे और आप लोगों को दिखाएंगे कि कैसे इसका जो है चार्जिंग पिन चेंज किया जाता है, और भी इसमें कोई फॉल्ट होगा तो उसको भी हम दिखाएंगे। तो इसी को जो है हम खोलने का बना रहे हैं और आप लोगों को दिखाएंगे। तो जो है चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं। पहले जो है अपना सिम ट्रॉली निकालेंगे, उसके बाद जो है यहाँ से इसको ओपन करेंगे। ठीक है, तो जो है इसको अच्छी तरीके से उठा लेंगे, क्योंकि इसमें जो है फिंगर पत्थर रहता है, उसी का डर रहता है कटने का, तो उसी को जो है अच्छे से बचाना पड़ता है। अब इसके बाद देखिए जो है हम इसका स्क्रू जो है स्क्रू पूरा खोलेंगे स्क्रू ड्राइवर से, तो उसके बाद जो है इसकी चार्जिंग पिन चेंज करेंगे। लिखल काहे होबे करी पढ़ के देती आदमी जाने से के देला लिखल ना कतो लिखा था। इसको जो है हम अच्छी तरीके से निकालेंगे। निकालने के बाद जो है इसकी चार्जिंग पिन को पहले हम चेंज करेंगे, उसके बाद अगर कोई फॉल्ट होगा तो फिर जो है उसे चेक करेंगे। तो जो है हम चार्जिंग पिन जो है बिना हीट गन से उखाड़ेंगे, बस अपने सोल्डर और आयरन की मदद से। तो देखिए सबसे पहले रांगा जो है हर जगह जो है लगा लेंगे, चारों कोने पे। उसके बाद जैक के ऊपर लगाने के बाद जो है उसी को जो है देखिए अब देखिए उखड़ रहा है वो। देखिए उखड़ गया। यही है हमारा सोल्डर आयरन रांगे की मदद से निकला है। तो इसी को जो है अब हम चेंज करेंगे। पहले इसको थोड़ा सा साफ सफाई कर लेंगे।
इसको जो है हम थोड़ा अपना मैकेनिक का पेस्ट लगाएंगे। और उसके बाद जो है इसको आयरन की मदद से हल्का हल्का चिपका देंगे। भी जबरदस्ती जो है उखड़े नहीं, क्योंकि कितने लोग जो है डायरेक्ट लगाते हैं और खींच लेते हैं तो जैक सैक से जो है बाहर आ जाता है, निकल जाता है। उसी को हम ध्यान में रखते हुए इसको ऐसे करेंगे ताकि जो है कि अच्छी तरीके से चले। डाल दो अच्छी तरीके से लगाएंगे ताकि जो काम करे। आसमान साफ कर लेंगे अच्छी तरीके से साफ करने चला खुली मैडम। अब जो है देखिए हमारी चार्जिंग पिन लग गई है और यहाँ पे जो है चार्जिंग शो कर रहा है। ठीक है, पूरा फिट लगाए और हमारी चार्जिंग पिन देखिए शो कर रही है और अच्छी तरीके से चार्ज। तो वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करें, प्यारा सा कमेंट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे
वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, भारत माता की जय। देखिए वोल्टेज जो है अच्छी तरीके से शो कर रहा है। वोल्टेज इस पर नहीं आ रहा है, थोड़ा सा हमारा चार्जर जो है उसमें फॉल्ट था। अब दूसरा चार्जर हम लगाएंगे। अब देखिए जो है एकदम अच्छी तरीके से चार्जर